बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम भाई खैरियत से होंगे। इससे पहले कि अपनी वीडियो स्टार्ट करूँ, एक छोटी सी गुजारिश होती है, हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है वो 222 के वाले से है। ठीक है, AK-74 भी से कहा जाता है। कई लोग इसे आम ज़ुबान में कलाशनकोव, कोप और काला कोप भी कहते हैं। ठीक है, बेसिकली इसका बोर जो है वो अगर इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाए तो ये एक जो है ये बॉटल नेक जो होती है, ये इंटरमीडिएट साइज़ बुलेट होती है ये। ठीक है, 5.45/39 होती है इसका कैलिबर है। ठीक है, और इस टाइम जो आपके सामने राइफ़ल पड़ी हुई है ये बेसिकली इसकी AK-47 जो है इससे कन्वर्ट होके 222 में बनी हुई है। 222 जो है वो बेसिकली हमारे पाकिस्तान में इसको नाम दिया जाता है 222 बोर या 222 बोर। ठीक है ना, या 222 बोर भी आप इसे कहते हैं। ठीक है नाजरीन, ये आप ऑटोमेटिक में भी रख सकते हैं। अगर आपके पास ऑटोमेटिक लाइसेंस है, परमिट है आपके पास, तो उसके आप ऑटोमेटिक भी रख सकते हैं। और अगर NPB है आपके पास, नॉन प्रोहिबिटेड बोर्ड, तो इसे आप सेमी ऑटोमेटिक पे भी रख सकते हैं। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट जो है ये ऑटोमेटिक पे आती है। ठीक है, और इसकी जो है वो इस टाइम कॉस्टिंग अगर हम देख ली जाए, इसकी जो प्राइस जो है वो, अगर आप कोई देसी राइफ़ल लेते हैं वो कम से कम जो है ऑलमोस्ट आपको अच्छी से अच्छी राइफ़ल भी जो है वो 30 से 35 हज़ार रुपये की आपको कॉस्ट कर जाती है आम मार्केट। और डिपेंड्स ऑन के जी, अगर आपके साथ कोई फ्रॉड नहीं कर रहा या बंदा अच्छा है, ठीक है, तो ऑलमोस्ट इतनी ही कॉस्ट करती है। और अगर आप ओरिजिनल पे चले जाएँ, अगर आपको ये AK-47 कन्वर्ट चाहिए आपको 222 में, तो आपको जो है वो ऑलमोस्ट को कॉस्ट कर देगी ये ओरिजिनल जो है, क्योंकि इस टाइम ये ओरिजिनल राइफ़ल है। बैरल इसमें 222 की डाली गई है और मैगजीन 222 का है, और छोटे बोल्ट को शैम्फर करके जो है इसे 222 में कन्वर्ट किया गया है। तो ये ऑलमोस्ट आपको कॉस्ट करेगी अराउंड, अच्छी कलेक्शन अपने हाथ से लेके अगर आप इसे कन्वर्ट करवाते हैं, ऑलमोस्ट आपको कॉस्ट कर देगी को तकरीबन कोई लाख के राउंड अबाउट, 90,000 लाख के राउंड अबाउट। ठीक है ना, और 90,000 लाख कह लें या 1,10,000 कह लें। ठीक है, डिपेंड्स ऑन वेरिएशन ऑन रेट्स होता है। ठीक है ना, लेकिन इतने आपको एक एवरेज जो है रेट बता दिया मैंने। ठीक है ना, इसे 10,000 ऊपर 10,000 नीचे। ठीक है, वो डिपेंड्स ऑन कि आपका कितना अच्छा ताल्लुक है मार्केट में, फिर वही बात। ठीक है, और मैं कोई रिकमेंड नहीं करता, कोई असला डीलर वगैरह रिकमेंड नहीं मैं करता। ठीक है, और नाजरीन बेसिकली AK-47 जो है उसको 1947 में डिज़ाइन की गई थी वो। ठीक है, और पूरी दुनिया में जो है उसने अपना लोहा मनवाया है। आज तक भी जो है वो बड़ी से बड़ी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी जहाँ पे M16 जैसी राइफलें भी बस कर जाती हैं, तो उसके बाद जो है वो AK-47 ही सबको याद आती है। ठीक है, तो AK-47 जो है वो 1947 में डिज़ाइन हुई। उसके बाद जो है 222 जब इंटरमीडिएट ये बॉटल नेक जो है वो बुलेट का दौर आया, 5.45/39 1974 में डिज़ाइन की गई, तो इस वजह से इसको AK-74 भी कहा जाता है 222 को। ठीक है, और 222 ओरिजिनल की जो पहचान है, हमेशा आपको मैं बता दूं कि AK-74 कभी भी जो है वो अंडर फोल्ड में नहीं आती। ठीक है, ये हमेशा साइड फोल्ड में आएगी। ठीक है, और दूसरी बात ये है कि ये कभी भी जो है वो आपको ये नहीं आपने देखना कि जी अगर अंडर अंडर फोल्ड है तो वो कभी भी जो है आप हमेशा ज़हन में रखिएगा कि पाकिस्तान में एटलीस्ट। ठीक है, बाहर के मुल्क में भी आप वो डिफरेंट जो है वो कंपनीज़ बाद में जो है वो उसको जो है वो अंडर फोल्ड लगा छोड़ती हैं वो, लेकिन मेनली जो आता है वो साइड फोल्डिंग आती है या वुडन बट स्टॉक आता है। ठीक है, क्रिंकोफ भी इसमें आती है नाज़रीन। ठीक है, अगर इसमें ओरिजिनल राइफल लेना चाहते हैं 222 की, वो आपको ऑलमोस्ट कॉस्ट कर देगी। लॉन्ग बैरल वाली जो है, क्रिंकोफ की नहीं बात कर रहा, जो ओरिजिनल AK-74 होती है वुड बट स्टॉक वाली और साइड फोल्ड वाली, वो आपको ऑलमोस्ट कॉस्ट करेगी फुल लेंथ बैरल के साथ आपको कॉस्ट कर देगी राउंड अबाउट कोई 2 से 2.5 लाख के राउंड अबाउट। ठीक है, इसकी बुलेट की प्राइस आपको बताता चलूँ, तो इसकी बुलेट की प्राइस जो है वो इस टाइम ऑलमोस्ट है कोई 100 से 120 तक जो है लोकल आपको मिल जाएगी। 200 से 250 के दरमियान आपको जो है वो इसकी रशियन बुलेट मिल जाएगी। ठीक है, उसके बाद आपको बताते चलिए, अगर क्रिंक ऑफ की आप प्राइस जानना चाहते हैं, क्रिंक ऑफ जो है वो ऑलमोस्ट आपको उसका रेट ही ऊपर है। ठीक है ना, वो आपको कोई 4 लाख में बेचेगा, कोई 5 में बेचेगा। ठीक है, इसी तरह 100 जाती है गाय। ठीक है, आप इसमें ये है कि आप अगर आप देसी राइफल ले रहे हैं, मैंने आपको बताया को 30 से 35 हज़ार में आएगी। ठीक है, उसमें आप ये कर सकते हैं कि आप जो है चलेगी वो भी सही। ठीक है, लेकिन उसमें आप बेहतरीन से करने के लिए कर सकते हैं, आप बैरल ओरिजिनल डाल लें, बैरल नहीं डलवा सकते, मैगजीन जेनवन कर लें उसके। ठीक है, मैगजीन ओरिजिनल कर लें, छोटा बोल्ट बड़ा बोल्ट जो है वो ओरिजिनल करवा लें अगर आपको पहचान है तो, फिर नहीं तो ऐसे पंगे लेने की ज़रूरत नहीं है, पैसे वेस्ट होंगे। ठीक है ना, तो छोटा बोल्ट बड़ा बोल्ट अच्छा डलवा लें। ठीक है, ब्रांड ओरिजिनल का, और मैगजीन चेंज कर लें। ठीक है, कुछ छोटे पार्ट्स जो होते हैं इसके ट्रिगर्स वगैरह, ये वो ट्रिगर असम्बली, ये वो आप जो है वो इसकी जो है वो
जेनवन वगैरह करवा लें तो फिर कोई राइफ़ल जो है वो कोई बेहतर हो सकती है। वैसे भी पाकिस्तान में मैंने आपको बताया 30-35 हज़ार में की जो अच्छी राइफ़ल जो है ना वो इतने की आती है, और अगर आप पैसे देखें तो 20 हज़ार रुपये में भी आ जाती है 222 की राइफ़ल, ठीक है। मेरे दोस्त हैं उन्होंने 18 हज़ार में आई थिंक सो 223 बोर की में, मतलब 223 बोर की थी वो, तो कलेक्शन में डिज़ाइन हुई थी देसी दरे की, तो उन्होंने 18 हज़ार रुपये में ली थी, ठीक है, लाहौर से ली थी उन्होंने। तो ये ऑलमोस्ट जो है इसी टाइप का जो है वो उसका स्टेटस है, ठीक है। और इसकी जो है वर्किंग की बात कर ले जाए तो बड़ी सिंपल से इसकी वर्किंग है, आम कलाशनकोव्स वाली वर्किंग है इसकी, ठीक है। मैगज़ीन डाल लेते हैं हम, और इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है, ठीक है। ये यहाँ से जो है वो आप अपना जो है वो बाहर रखेंगे उंगली है अपनी ट्रिगर से। ये इसके 2 पॉइंट्स होते हैं सेफ्टी का, ये आ जाता है जी इसका आपका ऑटोमेटिक, और नीचे आता है सेमी ऑटोमेटिक। हमेशा याद रखिएगा बीच में ऑटोमेटिक आएगा, नीचे सेमी ऑटोमेटिक आएगा। और हमेशा आएगा 47 की बात याद रखिएगा, इसे 223 से बाकी रेफरेंस से मत कंपेयर कीजिएगा कि आप उसका अगर जर्क जो है या आप रिकॉल जो है उसका संभाल लेते हैं तो उसका हमेशा पहली गोली जो है वो इसकी हमेशा पहली 2-3 बुलेट्स जो हैं वो इसकी हमेशा सेमी ऑटोमेटिक पे चला के चेक करें, ठीक है। अगर आप इसका प्रेशर आप मतलब कि रिकॉयल जो है इसका बियर कर सकते हैं तो देन गो फॉर द ऑटोमेटिक, अदरवाइज़ पंगा लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एवं कोई हड्डी हुड्डी थोड़ी कट देगी, चंगे रह जाओगे फिर, ठीक है ना। तो जो जोक्स अपार्ट, खैर अब देख लेते हैं जी जेनवन का ना क्या हिसाब होता है ये वो, ठीक है। खैर रिवायती जो है हमारे पाकिस्तान की आवाज़ सुना देते हैं आपको बोल्ट की क्या है, ठीक है। ये इसकी आवाज़ है, एक और बार सुनना चाहेंगे तो ये लें, ये इसकी आवाज़ है, ठीक है। और इसमें जो आपको बता देता हूँ छोटा बोल्ट बड़ा बोल्ट किसे कहते हैं, ये इसका बेसिकली ऊपर वाला जो कैप होता है, ठीक है, इसे टापा भी बोलते हैं, ये उतार लें आप, ठीक है। ये रिकॉल स्प्रिंग होता है, इसे आप निकाल लें, ठीक है। ये 2 हिस्सों में बेसिकली डिवाइड होता है। ये इसका एक ऊपर एक रिंग होता है, ठीक है। ये रिंग को आप जो है वो पूरा स्प्रिंग जो है नीचे हल्का सा करके, तो ये आप रिंग बाहर निकाल लें तो स्प्रिंग अलहदा हो जाएगा। ये रिंग आप एक साइड पर रख लीजिएगा, और ये बीच में से जो है ये 2 इसके जो है वो, एक इसका बड़ा जो है ये मेटल का रॉड है और एक छोटा रॉड है, ये बाहर निकलेगा, ठीक है। इसके अलावा जी ये होता है जिसका बड़ा बोल्ट, ये इसका बड़ा बोल्ट है, ये अगर आप देख लें गौर से। और ये इसके अंदर जो है ये छोटा बोल्ट है। छोटे बोल्ट में बेसिकली आपकी फायर पिन होती है, ठीक है। और फायर पिन जो है ये बड़ी जो है, कभी भी मैं आपको हमेशा बताता हूँ इसे लोड ना रखिएगा गन को, नहीं तो ये जो है वो फर्स्ट ट्रिगर में जो है, या अगर ये मिस फायर हो जाती है तो ये आप ये ना समझिएगा कि आपको बचत है, ठीक है, क्योंकि आगे प्राइमरी सॉफ्टनिंग के लिए इस्तेमाल हुई होती है ये, ठीक है। इसी वजह से जो है ये हल्की होती है, क्योंकि इसमें स्प्रिंग नहीं होता, ठीक है। विदाउट स्प्रिंग इसमें कोई टेंशन नहीं होती, इस वजह से जो है ये मूवेबल होती है। तो ये प्राइमर सॉफ्टनिंग के लिए होती है, प्राइमर सॉफ्ट होता है। तो वेरी नेक्स्ट जब आप ट्रिगर जो है वो इसका जो है वो आप चलाते हैं तो ये फायर कर जाती है। और इसी वजह से जो है शायद इसने अपना लोहा भी बनवाया है कि मिस फायर जो है, मिस फायर कह रहा हूँ सॉरी, कभी भी जो है ये फायर जो है मिस फायर नहीं होता इसका, ठीक है ना। तो बुलेट सॉरी मिस नहीं होती इसकी। तो ये है असेंबलिंग का तरीका बता देता हूँ। छोटा बोल्ट पकड़ा, बड़ा बोल्ट पकड़ा, ठीक है। आपने इसको जो है वो ईज़िली ये चीज़ को हमेशा बाहर रखना है ये वाली, और यहाँ पे अंदर ला के से बंद कर दिया, ठीक है। इसी तरह ऊपर है इसकी जो है वो गैस ऑपरेशन में इसको डाल देना आपने, गैस सिलेंडर जिससे हम कहते हैं, ठीक है। यहाँ से आपने ये बेसिकली टेप्स वगैरह इस तरह से लगी हुई हैं, इसके ऊपर जो है वो नंबर है मेरा, तो इस वजह से मैंने जो है वो इसे बंद किया हुआ है, सॉरी टेपिंग करके जो है उसे छुपाया हुआ है, ठीक है। ये हमने इसी तरह जो है इसका रिकॉल स्प्रिंग भी डाल दिया अंदर। अब ये कैप इसे कोई ऊपर से मारने की ज़रूरत नहीं, तो ये ख़राब हो जाएगा, घिस जाएगा, फ़ायदा कोई नहीं है। बिल्कुल आराम से इसके अंदर आप डालें इसे, ठीक है। और यहाँ पे आप इसके अपने उंगली रख के हल्का सा जो है वो इसे आप प्रेस करेंगे, ठीक है। ये लें, ये बंद हो गया, कोई ऊपर हाथ शाथ मारने की ज़रूरत नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैगज़ीन तो आपको जो है वो इसके ऑलमोस्ट कोर्स कर देगा। प्लम मैगज़ीन है ये, ठीक है। इसके बाद मैंने ब्लैक पेंट वगैरह करवाया हुआ था, ठीक है, क्योंकि राइफ़ल भी करवाई थी, तो उसके बाद ये हो गया था। ये ऑलमोस्ट प्लम मैगज़ीन है, अभी इसका नीचे से कलर उतरना शुरू हो गया। प्लम मैगज़ीन आपको कॉस्ट कर देगा कोई 6 से लेके 8,000 तक, 10,000 तक भी कॉस्ट कर देगा। 40 का जो मैगज़ीन है वो ऑलमोस्ट कॉस्ट करेगा आपको 12,000 14,000 का, ठीक है। 40 राउंड्स का, ये 30 राउंड्स का है। और ड्रम्स की जो है हमेशा ड्रम डैमेज ना लें, ठीक है। मैं हमेशा बताता हूँ कि ड्रम मैगज़ीन जो है वो ज़रा सा भी डैमेज हो तो वो बुलेट्स वगैरह मिस करता है, और मतलब कि उसमें प्रॉब्लम्स आ जाती हैं उसके बाद। हमेशा ब्रांड न्यू ड्रम लें, ठीक है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव होगा, लेकिन ड्रम मैगज़ीन हमेशा ब्रांड न्यू लें। अगर ड्रम मैगज़ीन इतना ही अच्छा होता
तो और इतना ही रिलायबल होता तो आई थिंक सो कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी जो है वो हमेशा ड्रम मैगजीन्स ही लगा के रखते हैं इन्हें, ठीक है। और ड्रम मैगजीन्स जो है वो वैसे भी 30 राउंड से या आई थिंक सो 40 राउंड से, मैं क्लियर कर दूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, 40 राउंड या 30 राउंड से ऊपर जो भी मैगजीन जो है वो एक इलीगल जो है वो कंसिडर किया जाता है। तो ड्रम से भी इस्तेनाब कर लें तो बेहतर आई थिंक सो। तो बाकी मैं तो रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ आपके आगे, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर देंगे।